अलमारी में पाउच स्लिप हुआ, दीवार जब से खोला था सिर्फ सीमेंट था। और ये यहाँ पे look at the guys, तुम्हें सिंपैथी वोट मिलेगा आवाम से इस बंदे को सिंपैथी वोट चाहिए, जितने भी डाल सकते हो। Crew is almost complete, and two people are missing. They are coming on their own vehicle. So हम सब वहाँ पे get together होएगी हमारी। नाम क्या रेस्टोरेंट का? Damasco guys, Damasco जो एक जो सॉस का नाम भी है, एक वेरी वेरी स्पाइसी सॉस है वो, और उसके नाम पे इन्होंने एक रेस्टोरेंट बनाया है। और साथ आपको एक मैं कराऊंगा एक स्वीट का भी एक जिक्र करूंगा, एक बेकरी का, बट आफ्टर वन। चलते हैं, कुछ खाते हैं, कुछ पीते हैं, लेट्स सी। मौसम है आशिकाना है दिल पे उनको ऐसे में दिलाना। Most expensive place here, petrol stations. So guys, we are here at Wabda Town, or this is the restaurant. This is a restaurant called Damasco. Here. एक छोटा सा रेस्टोरेंट, ब्यूटीफुल रेस्टोरेंट, क्यूट सा। तो अंदर चलते हैं। अभी तय हो रहा है कि कहाँ बैठे हम लोग। यहाँ बैठे थे, यहाँ आ जाओ। So this is ambience. Order दे दे। This is the electronic menu. These are shawarma, hummus, also like the Arabian sides as well. छोटा सा रेस्टोरेंट है, but very comfy and cozy. अलमारी में पाउच स्लिप हुआ, दीवार जब से खोला था सिर्फ सीमेंट था। और ये यहाँ पे look at the guys, तुम्हें सिंपैथी वोट मिलेगा आवाम से इस बंदे को सिंपैथी वोट चाहिए, जितने भी डाल सकते हो। खाने का वेट हो रहा है बेसब्री से, और ऑर्डर कर लिया और इंशाअल्लाह हम लोग पूरा इंसाफ करेंगे फूड के साथ। तो गाइस हमारा खाबा आ गया, हमारी खुराक आ गई। तो इसमें शामिल है 2 नान,
रोटियाँ कह सकते हैं उसको, फ्राइज एंड चिकन पीसेस। लेकिन इसकी इस जगह की सबसे फेमस चीज़ है वो डिप। ये डिप, ये है गार्लिक डिप। जब भी आप इसको, जब भी यहाँ पे आइएगा आप इसको ऑर्डर गार्लिक डिप ज़रूर ऑर्डर कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत टेस्टी डिप है ये वाली। It gives you extra taste। और ट्राई करते हैं, तो इसके बाद देखते हैं कि how was it? I'm very hungry guys। My mouth is watering। तो गाइस मैं अपना अलग पोर्शन कर लिया पेट में, तो मैं आपको दिखाता हूँ। एक बाइट लेता हूँ एंड टेस्ट करता हूँ how was it, if you like it or not। यार एक प्लेट दे दीजिएगा। Guys, seriously tasty, especially with dip। इस डिप में डाल के if you taste it, थोड़ा ये भी चाहिए। dip, नहीं आप डालो ना, आप ये yeah, come on, come on। So we had our food, it was so yummy, so delicious, especially this sauce, fabulous guys। और we have eaten, प्लेटें खाली, सब कुछ खाली। You can see that the only Hussain Javed, he's still eating. The rest of the guys eaten। How was it? Good? मजे का डिफरेंट डेज। तो गाइस बहुत टेस्टी, इसके ऊपर स्पेशल स्पाइसेस है इसके अंदर, वो बहुत एक डिफरेंट स्पाइसेस है एंड यू विल लाइक इट, ट्रस्ट मी यू विल लाइक इट। 8 pieces chicken with like naans and coke and fries। It costs you around 2,500 something, which is not that costly। So guys, this was the restaurant, Damasco, on my behind। Very lovely, a small restaurant, family restaurant with good ambience, and you will enjoy it. When you come from that gate of Watertown, it will come on your right hand side here। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। मेरी टमी थोड़ी सी फुल हुई है, but we are deciding to eat some sweet things as well, so I'll show you another vlog that thing। बहुत अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। Don't forget to subscribe my channel and hit the bell icon and do whatever you want, my lovely friend।